जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो कैसे आप सब? आई होप यू आर फाइन। तो आज मैं आया हूँ अपने दादा के घर। तो आज मैं आपको दिखाऊंगा उनके सारे पैरेट्स। तो चलिए अंदर चलता हूँ मैं। गेट खोलिए मैंने, ये मैं आ चुका हूँ अंदर। तो अब ये मैं आपको दिखाता हूँ पैरेट्स सारे के सारे। और कुछ केज में भी हैं। अभी मैं आपको उनके पास जाके दिखाता हूँ। उसमें सारे बैठे हैं। आओ थोड़ा सा और आगे चलते हैं। मुझे आगे जाने जरूरत नहीं, डर के लग रहा है। ये सारे लोग घरों पर आ रहे हैं, ऐसा लगता है नहीं आएंगे, छुप छुप के देख रहे हैं। अरे तो सारे डर रहे हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कितने सारे कलरफुल पैरेट हैं। बहुत सारे तो वाइट ही हैं। तो उनका यहाँ पर खाना डाला हुआ है। ये देखो सारे इधर से उधर जा रहे हैं। ये क्या हो रहा है? और ये कुछ पिंजरा में भी है और नीचे भी है कुछ। यहाँ पर तो एक वाइट है और एक येलो है और 5 वाइट है। ठीक है, ठीक है आगे इसको छोड़ो। ठीक है, ये सारी लकड़ियाँ पड़ी हुई हैं। ये देखो, ये बैठे, वो भी एक। कहाँ जा रहे हैं ये? अरे ओए, ये भी बैठे हैं। कितने हैं ये? एक वो भी बैठे हैं, बहुत सारे हैं। इनका खाना पीना भी डला हुआ है। अभी देखिए वहाँ पर भी है। तो अभी मैं आपको और भी कुछ थोड़ा सा दिखाता हूँ। कहाँ वो देखिए, वो जो केजेस है उसके अंदर भी इतने सारे बैठे हुए हैं। वो जो केजेस हैं उसके अंदर भी बहुत सारे बैठे हुए हैं पैरेट्स। तो अभी मैं इनके पास थोड़ा सा पास जाने की कोशिश करता हूँ। मैं बहुत पास आ चुका हूँ उनके। वो ऊपर भी बैठे हैं, ये ना नीचे आ जाए। एक तो वो बैठे, और भी बहुत सारे प्लांट्स हैं यहाँ पे, सब देख सकते हैं। एक ये प्लांट है, ये भी एक प्लांट है, वो भी है, लेकिन इसके ऊपर पत्ते नहीं है। ये उधर कहीं जाके क्या कर रहा है? ये का चढ़ा हुआ है। उधर चढ़ के देखो, वो बैठा है। बस ये कोई आ ना जाए मेरे ऊपर। अच्छी दिशा पर है। आगे बहुत सारे हैं, वो 2 केजेस में भी है। अभी मैं आपको दिखाए थे कुछ देर पहले। तो आइए मैं आपको पास जाके दिखाता हूँ। आगे कैसे जाऊँगा यार, समझ नहीं आ रही। चलो फिर भी हिम्मत करते हैं। ये सारे बड़े। अभी मैं इधर चढ़ता हूँ। चढ़ो या ना चढ़ो, इतने सारे उधर चले गए। ये देखो, वो बैठे हैं वो 2 सारे। तो एक वो उधर बैठा है, ये और एक वो चल रहा है। वो देखिए अब वो कहाँ बैठा हुआ है, तारों पे। और 2 ये। तो अभी इधर ही जाता हूँ क्योंकि यहाँ पे कम हो गए हैं और यहाँ पे भी कम है। अभी मैं जाता हूँ इधर, लेकिन यहाँ पे बैठे हैं
ये पहले उड़ जाए, उसके बाद मैं जाता हूँ। या तो जाऊँ, चलो चलते हैं। उड़ नहीं रही, खाना पीना। चलो आगे चलते हैं। चढ़ने जा रहा हूँ भाई मैं। तो ये एक बैठा है, चलो चढ़ता हूँ। ये मैं चढ़ा, चढ़ूँ। अबे यार, यहाँ पर चढ़ना मुमकिन है? मुमकिन है, यहाँ पे चढ़ नहीं सकता। अगर इसके ऊपर चढ़ा तो ये अंदर चले जाएगा नीचे। तो अब फिलहाल इधर ही रहना पड़ेगा। तो थोड़ा सा आगे चलते हैं। इतने सारे तो यहाँ पे आ गए। यहाँ पे भी बहुत सारे बैठे हैं। मतलब पूरा केज तो से ही भरा हुआ है। कोई सारे डर रहे हैं, पता नहीं क्यों। तो अभी इनका खाना पीना भी डाला हुआ है यहाँ पे। तो अभी सारे इधर बैठे, मैं आपको इधर से जाके दिखाता हूँ। सारे उधर हैं अभी, सारे उधर हैं। एक किधर आया है,